नमस्कार दोस्तों, नेचुरा A1 चैनल में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर HS मीना। आज मैं आपको जुखाम की जो प्रॉब्लम होती है उसके लिए कुछ पेटेंट मेडिसिन बताऊंगा, उसको किस तरीके से लेना है, और कुछ शास्त्रोक्त दवाइयाँ भी बताऊंगा और कुछ घरेलू उपचार भी बताऊंगा। आपको कभी भी जुखाम हो जाए, मौसम चेंज होने की वजह से जुखाम होना, गले में दर्द होना, बदन का टूटना या हल्का सा बुखार आना, सर में दर्द होना, इस तरीके की आपको प्रॉब्लम हो तो कौन सी आपको पेटेंट मेडिसिन आयुर्वेदिक लेनी चाहिए। अब वो मेडिसिन आपको आयुर्वेदिक क्लिनिक पे मिल जाएगी। अगर नहीं मिले तो आप ऑनलाइन सर्च कर लेना, तो आप ऑनलाइन भी वो मंगा के घर पे रखना। इस दवा के काफ़ी अच्छे रिजल्ट है। और मैं आपको जो मेडिसिन बता रहा हूँ, ये देखिए वो दवा, ये धूत पापेश्वर कंपनी की दवा है, आयुर्वेदिक दवा है ये देखिए। एफ्लूओसिल मेडिसिन है ये धूत पापेश्वरी आयुर्वेदिक कंपनी है, उसकी मेडिसिन है। ये 51 रुपये का पत्ता आता है 10 टैबलेट का। ये आपको मंगा के घर पे रखना चाहिए। जब भी किसी की भी कोई प्रॉब्लम हो, जैसे गले में दर्द होना, जुकाम होना, तो ये टैबलेट खाना खाने के बाद सुबह शाम पेशेंट को देना चाहिए। तो आपकी जो जुकाम होना, गले में दर्द होता है, वो तुरंत दूर हो जाएगी थोड़ी देर में। तो ये इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट है। जैसे आप एलोपैथिक मेडिसिन रखते हो घर पे इस तरह की प्रॉब्लम के लिए, तो आप आयुर्वेदिक मेडिसिन रखना चाहते हो तो आपको ये मेडिसिन रखनी चाहिए। इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट है। और इसके साथ में अगर आपको कुछ ज़्यादा ही प्रॉब्लम है साथ में, तो आप ये भी रख सकते हो घर में। गोजीव्याधि क्वाथ सिरप है ये कामधेनु कंपनी का है, कामधेनु खादी कंपनी का है। इसको जो लेने का तरीका है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आधा कप पानी लेना, गुनगुना पानी लेना है आधा कप। उसके अंदर 2 ढक्कन दवा डालनी है। पहले इस बॉटल को अच्छी तरीके से हिला लेना। जो दवा इसमें जो नीचे बैठ जाती है कई बार, तो जड़ी बूटियाँ जो अच्छी तरह से हिला लोगे तो वो मिक्स हो जाएगी। उसके बाद आधा कप पानी लेना। आधा कप पानी के अंदर आपको 2 ढक्कन ये दवा डालनी है, गोजीव्याधि क्वाथ सिरप की, और आपको पी लेनी है सुबह, दोपहर, शाम को खाना खाने के बाद ये दवा आपको लेनी है। ये भी जुखाम होना, खांसी होना, सर दर्द होना या हल्का सा बुखार होना, उसमें काफ़ी अच्छे इसके रिजल्ट है। ये दोनों दवा आपको रखनी है साथ में। जैसे ये दवा ले लो, उस दवा के बाद में आपको ये वाली दवा लेनी है, या आप ये वाली दवा तो आपको रखनी है घर पे। अगर किसी को भी जुकाम क्या होती रहती है, तो आयुर्वेद की ये वाली दवा आपको रखनी चाहिए। धूत पापेश्वर कंपनी की ये मेडिसिन है। और आपको शास्त्रोक्त दवाइयाँ मैं बता देता हूँ। शास्त्रोक्त दवाइयों में आपको कौन सी लेनी चाहिए? चंद्रामृत रस, चंद्रामृत रस ये देखिए, और महालक्ष्मी विलास रस। अब इनको लेने का क्या तरीका है दोनों को? चंद्रामृत रस की आपको 1 टैबलेट लेनी है, महालक्ष्मी विलास रस की 1 टैबलेट लेनी है। दोनों टैबलेट को आपको पीस लेना है, मिला देना है। पीस के उसके बाद में उसमें थोड़ा सा अदरक का रस आपको मिलाना है, और थोड़ा सा आपको शहद मिलाना है, और इनको अच्छी तरह से मिला के आपको खा लेना है, चाट लेना है। ये आपको सुबह शाम आपको लेनी है। तो आपको जैसे जुकाम की जो प्रॉब्लम है, ये वाली दवा भी आपकी दूर कर देगी। अब इनमें से जो भी आप मेडिसिन लेना चाहो आप ले सकते हो, लेकिन ये वाली जो मेडिसिन है ये तो आपको घर पे रखनी ही चाहिए। धूत पापेश्वरी कंपनी की एफ्लूओसिल नाम की ये मेडिसिन है, तो ये तो आपको रखनी चाहिए। और ये आपको कई कंपनियां ये दवाइयाँ बनाती है, शास्त्रोक्त दवाइयाँ, तो जिस भी कंपनी की मिले आपको चंद्रामृत रस, महालक्ष्मी विलास रस, तो ये आप रखो। अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है तो साथ में आप उस मेडिसिन की ये वाली दवाइयाँ भी दोगे तो वो दूर हो जाएगी। दूसरा आपको क्या करना है, मैं आपको कुछ घरेलू उपचार बता देता हूँ। जैसे किसी को ज़्यादा ही प्रॉब्लम रहती है, जैसे जुखाम हो गई, उनके नाक में फुंसियाँ हो जाती है, नाक में से ब्लड आना चालू हो जाता है, इस तरह की कईयों को प्रॉब्लम रहती है, तो उन पेशेंट को क्या करना चाहिए? उनको क्या है, जैसे शुद्ध सरसों का तेल होना चाहिए, वो 2-2 बूंदे नाक में डालनी चाहिए। लेकिन तेल जो लो आप शुद्ध लेना, चाहे से आप निकलवा के ले आना तेल को, जो ज़्यादा अच्छा रहेगा, जैसे मार्केट से ख़रीदने से अच्छा। जैसे कहते तो सभी है अपने तेल के लिए कि साहब हमारा शुद्ध है, लेकिन आप उस चीज़ को छोड़ दो। आप ज़्यादातर आप खुद ही निकलवा सको तो निकलवा लेना, तो वो ज़्यादा सही रहेगा। तो उस तेल की आप 2-2 बूंदे डालना। अगर आपसे ये पॉसिबल नहीं हो सकता है तो आप क्या करना, जो खुद का जो बाथरूम होता है उसकी 2-2 बूंदें आपको नाक में डालनी है। आपके जुकाम की जो प्रॉब्लम होगी, रेगुलर जिन्हें जुकाम रहता है उसको वो ख़त्म कर देगा। आपके नाक में फुंसियाँ होती है, नाक में से ब्लड आता है, इस तरह की प्रॉब्लम में खुद का जो बाथरूम होता है वो भी, उसके भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट होते हैं। लेकिन जो बाथरूम आपको डालना है वो खुद ही का डालना है, किसी दूसरे का नहीं डालना है। जैसे गौमूत्र भी हम पीते हैं, कई दवाइयों में उसको काम में भी लिया जाता है, तो खुद के बाथरूम को भी हम काम में लो, इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट आते हैं। पाइल्स की जो प्रॉब्लम है उसमें भी खुद के बाथरूम
को काम में लेते हैं। जैसे किसी को पाइल्स के मस्से हो गए हैं तो वो क्रीम की जगह अगर खुद का बाथरूम लगाता है उन मस्सों पे तो वो उनको सुखा देते हैं, तो खुद के बाथरूम के काफ़ी अच्छे फ़ायदे होते हैं। तो मैं आगे भी इस पे वीडियो बनाऊंगा। अभी आपको जो मैंने बताया है जुकाम के लिए आप वो कर सको तो वो कर लेना, नहीं तो सरसों का जो तेल है वो आपको लेना है। दोनों में से जो भी आप कर सको। दूसरा, किसी को ज़्यादा खांसी जुकाम रहती है तो लहसुन जो होता है, लहसुन को सेक के आपको रख लेना चाहिए और दिन में 1-2 बार उसको चबा के खाना चाहिए। एक ये नुस्खा भी आप कर सकते हो। जैसे 4 लहसुन, आप लहसुन की कली लेना, उसको गर्म कर लेना, फिर उसको रख देना, सुबह दोपहर शाम को एक एक आपको कली खानी है। ये आपको मैंने घरेलू उपचार बता दिया। एक आपको ज़्यादा ही प्रॉब्लम है, जैसे बदन टूट रहा है, हल्का सा बुखार आना चालू है, आपको लग रहा है कि अब मैं बीमार होने वाला हूँ, जुकाम आपके लग गया, पेशेंट को पता चल जाता है जैसे शरीर टूट रहा है, जुकाम हो रहा है, तो उस कंडीशन में उसे क्या करना चाहिए? उसमें उसे क्या करना चाहिए, जैसे उसको 2 या 3 कप पानी लेना चाहिए। 3 कप पानी ले लो, उसके अंदर उसको क्या करना चाहिए, 10 ग्राम हल्दी और 10 ग्राम अजवाइन। हल्दी आपको कौन सी लेनी है, एक तो आप साबुत हल्दी लाना और उसको कूट लेना। कूट के क्या उसका पाउडर, जैसे आप पिसाई लाओगे तो वो बिल्कुल बारीक आती है, आपको थोड़ा मोटा पाउडर लेना है, थोड़ा मोटा कुटा हुआ लेना है हल्दी का पाउडर, और आपको अजवाइन का पाउडर लेना है। दोनों आपको लेना है 10-10 ग्राम। 3 कप पानी के अंदर वो डालना है और बिल्कुल हल्की आंच पे आपको गर्म करना है। उसके बाद में जब पानी आधे से भी थोड़ा कम हो जाए, जैसे 1 कप के आसपास पानी हो जाए, उसके बाद में आप उसको थोड़ा सा उसके अंदर आपको गुड़ डाल देना है। गुड़ आपको डाल के जैसे उसका स्वाद मीठा हो जाएगा तो आप हल्का सा गुड़ डाल देना। उसके बाद में ये वाला जो गुनगुना है, काढ़ा जो आपने बनाया है, गुनगुना आपको पीना है और चादर ओढ़ के सो जाना है। तो आपके जैसे पसीने आएंगे और ये आपकी जो भी जुकाम बुखार जो भी होएगा, सर दर्द, वो उसको पसीने के उस माध्यम से निकाल देगा। और आपका जो सुबह जब आप उठोगे तो पूरी तरीके से आप ठीक होगे, आपको ऐसा नहीं लगेगा मैं बीमार होने वाला हूँ, तो वो पूरी तरीके से ठीक कर देगा। ये वाला घरेलू उपचार भी आप कर सकते हो। तो इनके काफ़ी अच्छे रिजल्ट है और मैं पेशेंट को बताता रहता हूँ और वो काफ़ी करते हैं तो उनको काफ़ी अच्छे इसके रिजल्ट मिलते हैं। आप भी करके देखिए। और ये वाली जो मेडिसिन है ये तो आपको रखनी है घर पे, इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट है और मैं देता ही हूँ पेशेंट को। तो आप ये रखो, ऑनलाइन मंगा के रख लेना, 51 रुपये का पत्ता आता है 10 टैबलेट का, ठीक है। कभी भी हो, जैसे एलोपैथिक मेडिसिन भी हम इस तरह की प्रॉब्लम में रखते हैं, सर्दी जुकाम खांसी के लिए। तो जुकाम के लिए आप ये वाली टैबलेट रखते हो, गले में दर्द जुकाम आपको हो गया, सर्दियाँ आ ही रही है, सर्दियों में इस तरह की बार बार में प्रॉब्लम होती रहती है, तो आप ये वाली दवा रखो और आप इसको लो तो आपकी ये प्रॉब्लम ठीक कर देगी। ज़्यादा प्रॉब्लम है तो मैंने साथ में कुछ बताया, उनमें से कुछ भी आप ले सकते हो। ये साथ में चंद्रामृत और लक्ष्मी विलास रस का जो योग मैंने बताया वो ले सकते हो, या गोजीव आदि क्वाद का जो सिरप है वो ले सकते हो, या रात को जो मैंने घरेलू उपचार बताया है हल्दी का अजवाइन का वो आप कर सकते हो। और जिनको ज़्यादा समस्या है, बार बार में जुकाम रहती है या फुंसी हो गई या ब्लड आता है, उनको बाथरूम का जो मैंने नुस्खा बताया है या सरसों के तेल का, दोनों में से वो एक कर सकते हैं तो आपको काफ़ी अच्छा आराम मिलेगा। और मैं अपने वीडियो में बताता रहता हूँ किस तरीके से योग तैयार होते हैं, कौन सी पैटर्न मेडिसिन आपको लेनी चाहिए, होम्योपैथिक मेडिसिन कौन सी लेनी चाहिए। आगे भी मैं ऐसा ही कोई वीडियो आपके लिए लेके आऊँगा, कौन सी प्रॉब्लम के लिए कौन सा योग तैयार करके लेना चाहिए। और फिर आपसे मिलते हैं, नमस्कार।